जो है ये कल रात को काफ़ी बारिश हो रही है हम पीछे वाले इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में। और जो यहाँ के गांव हैं हमारे यहाँ पे लगते हुए कांस कसा है, गुजरकोठी है और जेडी पंदाल वगैरह के एरिया है, ये जो है दरिया के साथ किनारे लगने वाले स्थान हैं। तो हमने लोगों को यही सूचित करते हैं कि मतलब जो अपना माल मवेशी हैं उनको दरिया के किनारे ना लेके जाएं, क्योंकि पानी का बहाव जो है काफ़ी तेज़ हो गया है। इसलिए उन लोगों को सूचित करते हैं हम कि लोगों को और वहाँ के जो माल मवेशी हैं उन लोगों के उनको दरिया के किनारे से दूर रखें। और जो राफ्ट वगैरह यहाँ पे राफ्टिंग वगैरह होती है वो भी बंद कर दी गई है आज।